मोटो ब्लॉग के लिए गो कैम की। आइए लेट्स स्टार्ट। भाई साहब अभी पन्नी थी आ रहा है, जस्ट मेरे पास अभी आया है, एक दिन में डिलीवरी हो गई है। बहुत मस्त प्रोडक्ट है, मोटो ब्लॉगर्स के लिए, सभी के लिए, कोई भी बंदा यूज़ कर सकता है इसको। इट इज़ वेरी इजी। आइए देखिए, सबसे पहले लिखा हुआ है वाईफाई कनेक्टिविटी, 2 बैटरीज हैं, एक्स्ट्रा बैकअप, 24 MP इंटरपोलेटेड, 5K 30 FPS में रिकॉर्ड करेगा, वाटरप्रूफ है, 100 फीट तक, ड्यूअल स्क्रीन है इसकी, 1.3 HD, बैक 2 HD टच स्क्रीन, सपोर्ट करता है, 128 GB, HDMI आउटपुट है, इनबिल्ट स्पीकर है, इनबिल्ट माइक्रोफोन है, और 2 इसकी बैटरीज हैं जैसा लिखा हुआ है इसमें, और 6 एक्सेस EIS स्टेबलाइजेशन। भाई साहब पूरा प्रोडक्ट है ये डिजीकैम का, डिजीटेक का। गो कैम DAC 101। भाई साहब न्यूली लॉन्च्ड डिजीटेक 5K अल्ट्रा HD एक्शन कैमरा विथ 2 HD टच स्क्रीन का। आइए अनबॉक्सिंग करते हैं इसकी। ये ऊपर से ही है, ये देखिए जी, यहाँ पे सील्ड है, पूरा प्रॉपर सील्ड होके ही आपके प्रोडक्ट आता है। मैंने ये अमेज़ॉन से परचेज़ किया है और ये अगले ही दिन प्राइम के थ्रू नेक्स्ट डे डिलीवरी हो गई है। गो कैम, इसका बॉक्स तो बिल्कुल सही है बॉस। ये गो कैम में आया है, ये डब्बा है, इस तरह का पीस आया है गो कैम में, बिल्कुल मस्त एकदम। ब्रीफ केस है, कहीं पे लेके जा सकते हैं। ये आप मोटो ब्लॉग कर सकते हैं, छोटा मोटा रिकॉर्ड कर सकते हैं। वन ऑफ द बेस्ट सेलिंग एक्शन कैमरा, ग्रेट। ये इसकी पूरी किट है, अभी हमने खोला है जी इसका। सबसे पहले निकाल लेते हैं, डेटा केबल है, इसकी पैकिंग भी ठीक है भाई साहब, बैग बॉक्स वगैरह सब कुछ दिया है, सब कुछ वन टाइम कंसोलिडेटेड चीज़ें आ जाती हैं इसमें। ये देखिए जी, HDMI केबल हो गई। अभी रख देते हैं इसको, इसमें देखते हैं और क्या क्या है। अच्छा, ये इसका कवर होता है, जस्ट इन लाइट क्वालिटी, इसमें कुछ ज़्यादा खास लग नहीं रहा, ठीक है। बेल्ट तो इसकी ठीक है, बट प्लास्टिक फाइबर होती तो अच्छा लगता, प्लास्टिक है ये। प्राइस रेंज में वन ऑफ द बेस्ट प्रोडक्ट कहते हैं इसको। ये माउंट या हेलमेट माउंट वगैरह का सेटअप। ये मैग्नेट लग जाती है इसके ऊपर, यहाँ पे नट वगैरह दिया हुआ है कंसोल करने के लिए प्रॉपर। तो पन्नियों से निकालना ही पड़ेगा, ज़्यादा बेटर है आप इसको पन्नियों से निकाल दें, क्योंकि पन्नियों, छोटी छोटी पन्नियों के अंदर पैकेट्स आए हुए हैं, प्लास्टिक के अंदर रखा हुआ है जिन्होंने। ये देखिए नट, स्क्रू, ये क्या करता है ये तो अभी चलो आगे देखना पड़ेगा, ये तो स्टेबलाइजेशन करने के लिए होगा कुछ। वन ऑफ द बेस्ट थिंग, बैटरी, ये जिसको चाहिए होती है, 1350 mAh की बैटरी है, ये सिंगल प्लेटेड बैटरी है, इसी से चलेगा। ये देखिए 1350 mAh 3.7 बैटरी, बिल्कुल बिल्ट, बैटरी बिल्ट चॉकलेट काफ़ी बढ़िया है। चॉकलेट, इसको चॉकलेट बोलते हैं आजकल के लोग।
माउंट किट है, किट माउंट, पार्ट ऑफ द माउंट है ये। सारी माउंटिंग एक ही साथ कंसोल करके दी हुई है इन्होंने सब कुछ। ये देखो यार क्या पैकिंग है यार, क्या सही पैकिंग है। तो सब कुछ ये वन टाइम में दिया हुआ है। माइक भी दिया हुआ है, ग्रेट। ये माइक दिया हुआ है, रबड़ स्टिप है, ये HDMI केबल है, लैपटॉप चार्जर कनेक्ट करने की। यार ये इतनी बिल्ड क्वालिटी इतनी तो अच्छी नहीं है, बट ठीक है, यूजेबल है। ये HDMI पिन है, दिस साइड इस तरह से तो ये नॉर्मल पिन है। और क्या है, ये मैग्नेट दिया हुआ है इसको कवर करने के लिए, वन साइड, ग्रेट। और इसका एक है डिजिटेक का मैनुअल, बढ़िया, ऑसम, फर्स्ट क्लास। भाई मेरे को तो इसका माइक तो ठीक लग रहा है, माइक की क्वालिटी थोड़ी अच्छी लग रही है मेरे को। हालांकि जो मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ वीडियो, ये मेरे ब्लूटूथ माइक से है। माइक भी ठीक है दोस्तों, तो ज़्यादा ऐसा है नहीं इसमें, माइक भी ठीक ठाक ठहरा। और भाई ये है अपना एक्शन कैमरा, गजब। इसके बटन है, देखिए ये जो बटन है ना, ये कोई ऑर्डिनरी लगते हैं दिखने में कि ऑर्डिनरी हैं, पर प्रॉपरली एकदम फिनिशिंग है इसमें। सॉलिड बिल्ड है यार, सॉलिड बिल्ड है। और ये हिलेगा भी नहीं, ये माउंट हो रखा है ना, ये देखिए इस तरह से, किस तरह से माउंट हो रखा है ये इसके ऊपर, प्रॉपर माउंट के साथ दिया था। ये माउंट निकाला मैंने, ये देखिए ये अलग हो गया। ये देखिए, अरे वाह, जस्ट अ सिंपल थिंग। हल्का सा आपने होल्ड पे प्रेशर किया और ये बाहर, ये खुल गया। और ये हमारा कैमरा केस से आउट। ये आपको केस बंद करना है, आपने ऐसे किया, आपने इसको लॉक कर दिया तो केस लॉक। ये भी ठीक है यार। थोड़े से प्रेशर से ही खुल जा रहा है और बंद हो जा रहा है। ये ऐसे ही है, ये लॉक हो गया, इस तरह से लॉक हो गया, ये अलग है प्रॉपर। ये है जी हमारा डिजी कैम, इसमें ओके है, मोड्स हैं, इसमें पिन चार्जिंग केबल है, इसमें हमारी कार्ड स्लॉट डालने की है, मेमोरी कार्ड डालने की इनपुट है। ऑसम, बढ़िया यार। बिल्ड क्वालिटी मतलब रबड़ की एकदम ग्रिप, ऐसा नहीं है कि कोई आपसे हाथ से गिर जाएगा या कुछ हो जाएगा। यू कैन यूज इट। इसको ऑन करते